हाय गाइस, मेरी क्रिसमस। ये देखो मेरा क्रिसमस ट्री। मैंने बहुत अच्छे से डेकोरेट किया है। बेल, गिफ्ट एंड स्नोमैन और ऊपर है सांता क्लॉस। तो यहाँ टुडे व्हाट आई वांट टू शो यू इज क्रिसमस गिफ्ट ओपनिंग। तो मैंने सांता का कैप पहना है, मेरा क्रिसमस ट्री एंड मेरा गिफ्ट्स। So let's open them. So first I want to open this one. पहले देख लेते हैं मेरे पास कितने हैं। 1 gift, 2, 3, 4 and 5 gifts. So I want to open not this one. ये बड़ा है। आई एम वेटिंग फॉर दैट सस्पेंस, बट नहीं, ये वाला आई फील लाइक इट्स स्टेशनरी किट, बट पता नहीं। इन सबको साइड में कर देते हैं और देखते हैं इसमें क्या होगा। हाँ, हम खोलते हैं। How to open it? I think I need scissors. ये सारी जगह टेप है। ओके, तो ये रही मेरी कैंची। Be careful while cutting this. Let me close the door. Yeah. So I can see here. ये देख सकते हैं, कुछ तो लग रहा है। Stamp marker. Okay, let me open. Okay, so मुझे एक साइड कट करना था, वो नहीं हुआ। और मुझे अच्छे से पैक करना भी नहीं आता, नहीं खोलना आता। तो ये कुछ बारबी डॉग और फ्रेंड्स, इस वीडियो में जो भी दिखाया है, इट्स नॉट एन एडवर्टाइजमेंट। खुल गया ये। डाल दो। ओके, ये है रोलर स्टैम्पर मार्कर। आई डोंट नो, मैं इसे बाद में खोलूंगी, पर ऐसा है ये। अब देख सकते हो। दिस इज 170 रुपीज, वो भी पीछे लिखा है। और ये है, यहाँ जो है ऊपर हमारा स्टैम्प है। रोलर स्टैम्पर मतलब जो रोल करके स्टैम्प कर सकता है। यहाँ रोल करके स्टैम्प कर सकता है। यहाँ पर है मार्कर। तो I wanted to say this only for a long time, क्योंकि कुछ मैंने यूट्यूबर को देखा है, उनके पास भी है। तो I also wanted it and see roller stamper marker and Barbie dog। मेरे पास 1 2 3 4 5 6 10 कलर है और सारे रेनबो है। ये साइड में रख देते हैं अभी के लिए। Now I wanna open this. ये आपको दिख ही रहा है क्या है। I know this. ये मुझे बहुत पसंद है, ये वाला पेन।
मेरा फेवरेट पेन है, मेरी फ्रेंड के पास है ये। आई थिंक था पिछले साल ही मैंने अपने फ्रेंड के पास देखा था ये पेन, एंड आई वाज सरप्राइज्ड ये देखकर। लेट मी टेल यू क्या करता है ये पेन इतना सरप्राइज होने के लिए। देखिए फ्रेंड्स, इतना फरी पेन है, ये देखो। और इसके लिए क्या करना होता है, लेट मी शो यू। इसके लिए हम ये खोल सकते हैं। हाँ, इसमें कलरफुल है, बस बंद कर देते हैं। तो आप ये देख रहे हैं, ये टिप है पेन का। यहाँ नीचे नीचे आपको दिख रहा है कलर। कलर क्या करता है, ये जो साइड वाले है ना, ये डॉट अगर आप ऊपर करोगे वो कलर का इंक आएगा इधर से। अगर ब्लू कर लिया तो ब्लू ऊपर आएगा, ग्रीन किया तो ग्रीन आएगा। ग्रीन करते हैं, ये देखो, ये ऐसे ग्रीन। देखो ग्रीन इंक छोड़ो, रेड कुछ अलग कलर, पर्पल इंक। अब देखो, लेट मी शो यू, लेट मी राइट 1। ये देखो 1 है ना। अब इसे नीचे ले जाने के लिए दिखाती हूँ। पर्पल को ऊपर किया, पर्पल ऊपर किया, उसे नीचे कैसे आएगा, दूसरा कलर ऊपर करो और ये नीचे। नाउ आई एम गोइंग टू पुट ब्लू ऑन माय हैंड, एंड ब्लू आई विल डू 2। वन और 2 सिंपल इस पेन के साथ। तो इसलिए है ना मैजिकल पेन। और ऐसे रखो, जब नहीं चाहिए होगा, और आप कोई सा भी कलर यूज कर सकते हो, हमेशा ये रहेगा ऐसा ही। और ये फर तो बहुत अच्छा है, ये देखो। तो आई रियली वांटेड दिस पेन। और ये देखिए, ये बताता है कि ये मेन है ब्लैक। लेट मी ओपन द ब्लैक। ब्लैक में लिखते हैं 3, ब्लैक पेन से 3, 1 2 3 दोनों अलग कलर है फ्रेंड, आपको दिख नहीं रहा होगा बिकॉज ऑफ 1 पिंक, ब्लू, 2 इज ब्लू एंड 3 इज ब्लैक। तो आई रियली इंजॉय दिस पेन। और ऐसे गर्म भी कर सकते हैं हाथ, स्पेशली इन विंटर्स। सो लेट्स अनबॉक्स द अदर वन। और आप ये क्राफ्ट्स में यूज़ कर सकते हैं पेन, डिफरेंट डिफरेंट कलर, या स्कूल के लिए भी यूज़ कर सकते हो। अगर के पास कोई पेन नहीं है तो इसमें बहुत सारे इंक है, तो उस हिसाब से आप यूज़ कर सकते हो। किस भी टाइम कुछ भी कलर यूज़ कर सकते हो। सो आई वांटेड दिस पेन। लेकिन मेरे फ्रेंड के पास यूनिकॉर्न नहीं था, लेकिन फर भी नहीं था, सिर्फ ये था। आई हैव बोथ। तो इसे इस साइड रखते हैं, और ये ऐसे रखा जाता है। क्लियर। अब मेरे पास 3 हैं। 3 में से आई एम वेटिंग टू ओपन दिस 2। फर्स्ट आई विल ओपन दिस वन। पता नहीं why I am talking English today. खुल जा। आ आ आ आ आ वाह, वाह, ball, one soft ball.
नाइस। बॉल में क्यों टेप लगाया है? आराम से निकालेंगे। यहाँ 2 बॉल है, देख सकते हो। एक सॉफ्ट बॉल है प्रिंसेस, और एक ये है, ये देखिए फिश है ऊपर। हाउ कैन आई शो यू? ये देखिए फिश है, लेकिन फिश हिलती है। ये लाइट वाला है, ऐसे नीचे गिराओगे तो लाइट चलेगी। लेट मी शो यू। ये देखो ऐसे चलती है लाइट। जब कोई देखेगा तो फिश रहेगी ऊपर। देखो कितना भी रोल कर लो आपको फिश दिख रही है। इतना ये देखो, ये दिखा। और ये लाइट बंद हो जाती है, जल्दी बंद हो जाती है। एंड आई राइट दिस बॉल, 2 balls। इसमें भी सेम है, क्योंकि ये भी अच्छा लग रहा है। लेट्स ओपन एंड चेक। या सेम है दोनों में, एक में येलो एक में ब्लू। वाओ। आई डोंट सी एनी एनिमल इन ब्लू। देखिए मुझे कोई एनिमल नहीं दिख रहा ब्लू में, पर ब्लू इज माई फेवरेट कलर, तो ब्लू। और ये प्रिंसेस देखो, ये प्रिंसेस देखो, इसमें लिखा हुआ है मेड इन चाइना। ये देखिए इसमें पूरा ब्लू से भरा है, दोनों ब्लू है और इसमें दोनों येलो है। लाइट भी चल रही है। एंड फिश, इसमें फिश है पर मेरे में नहीं है फिश, इस वाले में नहीं है मतलब। अब वेटिंग फॉर दैट बिग सस्पेंस। एक बार सब गिरता है। Okay, so I'm putting it on the side for now. And now I'm going to open the big masterpiece. I don't know how to open it properly. I'm just opening it like I can open, I think. Magnetic chest. Oh. Everything's falling today. Chess. Let me see properly. Yeah, it is chess, but it is magnetic chess. Now I don't know what is a magnetic chess. मैग्नेटिक जैसे, और पीछे देखो
चेस करना सिखा रहे, कैसे खेलते हैं। पीछे है चेस। तो फ्रेंड्स इतना ही था, एंड लेट मी ट्राई टू ओपन द चेस का आउटर लेयर इफ आई कैन। खुल रहा है। तो फ्रेंड्स अभी बाय नहीं हुआ है। प्लास्टिक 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 इज एवरीवेयर। आप बताना प्लास्टिक को प्लास्टिक का आप क्या करते हो? ठीक है, ये देखो, ये हमारा मैग्नेटिक चेस। लेट्स ओपन इट। ये हमारे चेस पीसेस, हमारा चेस बोर्ड, एंड देन वी विल प्ले चेस। और तो फ्रेंड्स अभी ये फाइनल गिफ्ट आइटम्स, यू कैन सी माय हैंड राइट। ये मेरे बॉल, मेरे 4 बॉल्स के बाद एक पेन विच आई टोल्ड यू इट्स वेरी अमेजिंग, देख सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, मेरा बॉल। नेक्स्ट इज माय स्टैम्पर रोलर स्टैम्पर मार्कर, एंड दिस इज फ्रॉम बार्बी डॉग। आप भी ले सकते हो। और आई रियली एंजॉय दीज गिफ्ट्स। सबसे ज़्यादा आई एंजॉय दिस एंड वो बाकी बॉल एंड दिस roller stamper marker and chess. Actually I enjoy both, and hope you like my today's video, and do not forget to share with your friends. Bye.